प्रधानमंत्री जी आप बटन दबाकर इस राशि को हमारे किसान भाइयों बहनों के खाते में सीधे ट्रांसफर करने की महती कृपा करें और क्या है आए, टेक, टेक, ये प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना आइए वीडियो के माध्यम ये राशि ट्रांसफर हो गई। बहुत जोरदार करने से हम माननीय प्रधानमंत्री जी का एक बार पुनः अभिभान पूरी तरह से सतर्क और सक्षम बने इस लक्ष्य के साथ हम निकले हैं देश के किसानों को हर वो साधन संसाधन दिए जाए जिससे वो अपनी आय दोगुनी कर सके ये मुस्कान है खुशहाली की देश के मान की ये मुस्कान है किसानों की और इस मुस्कान की वजह है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना जो अन्नदाताओं की आशाओं की जमीन को पिछले पाँच वर्षों से इस तरह सींच रही है कि उनके जीवन में खुशी और आत्मविश्वास की फसल लहला रही है माननीय प्रधानमंत्री जी की दूरगामी सोच का नतीजा है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना लगातार तीसरी बार चुनी गयी सरकार का पहला निर्णय किसानों के बारे में है माननीय प्रधानमंत्री द्वारा पीएम किसान योजना की सत्रहवीं किस्त की फाइल पर किया गया हस्ताक्षर मेहनत कश अन्नदाताओं के प्रति सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाता है विश्व की सबसे बड़ी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर योजनाओं में ऐसी एक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में एक पारदर्शी प्रक्रिया के तहत सभी किसान परिवारों को दो हजार रूपए की तीन समान किस्तों के माध्यम से कुल छह हजार रूपए दिए जाते हैं अब तक सोलह किस्तों द्वारा ग्यारह करोड़ से अधिक पीएम किसान लाभार्थियों को तीन दशमलव शून्य चार लाख करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि डायरेक्टली उनके अकाउंट में ट्रांसफर की जा चुकी है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत ता सालाना छह हजार की किस्तें मिलती हैं यह हमारे लिए एक वरदान शांति प्रधानमंत्री तो किसान योजना पर आज पर्यंत तो बत्तीस हजार पैसे इस योजना से किसानों के साथ समग्र कृषि का जीर्णोद्धार हुआ है देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के विजन के तहत इस योजना को किसान केंद्रित डिजिटल बुनियादी ढांचा में तब्दील किया गया है जिसमें बिना किसी बिचौलिए के किसानों को सीधे किस्तों का भुगतान किया जाता है केंद्र सरकार के संकल्प को डिजिटल इंडिया से जोड़ते हुए यह योजना मोबाइल ऐप ई के प्रक्रिया मोबाइल ऐप से फेस ऑथेंटिकेशन और नो योर स्टेटस मॉड्यूल की सुविधा प्रदान करती है जिससे किसान इस योजना से जुड़ी कोई भी जानकारी सीधे प्राप्त कर सकते हैं किसानों के जीवन को और आसान बनाने के लिए AI ए आई चैट किसान ई मित्र बेहतर कल का एक नया आगाज है किसान ई मित्र ए आई चैट एक सच्चे दोस्त की भूमिका निभाते हुए योजना से जुड़ी सारी जानकारी चयनित भाषा में मुहैया कराता है पीएम किसान की सत्रवी किस्त के रूप में आज माननीय प्रधानमंत्री द्वारा नौ दशमलव दो छह करोड़ से अधिक पात्र किसानों को बीस हजार करोड़ रुपए की धनराशि सीधे उनके बैंक खातों में ट्रांसफर की जा चुकी है তো নমস্কার বন্ধু আপনারা হয়তো সকলেই দেখলেন যে পিএম কিষাণ প্রকল্পের সতেরতম কিস্তির টাকা প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী নিজেই তিনি কিন্তু বোতাম টিপে উত্তরপ্রদেশের বারাণসী জেলা থেকে তিনি কিন্তু পি এম কিষান প্রকল্পের সতেরতম কিস্তির টাকা কিন্তু রিলিজ করলেন প্রায় নয় দশমিক তিন কোটি কৃষক পরিবারকে মোট কুড়ি হাজার কোটি টাকা তিনি কিন্তু সরাসরি ডিবিটির মাধ্যমে তাদের ব্যাঙ্ক অ্যাকাউন্টে পি এম কিষাণ প্রকল্পের সতেরতম কিস্তির টাকা কৃষকদের ব্যাঙ্ক অ্যাকাউন্টে কিন্তু পাঠিয়ে দিলেন তো ইতিমধ্যে পিএম কিষান প্রকল্পে বহু সুবিধাভোগী কৃষকের ব্যাঙ্ক অ্যাকাউন্টে কিন্তু পিএম কিষান প্রকল্পের যে সতেরতম কিস্তির দু টাকা সেই দু হাজার টাকা কিন্তু ক্রেডিট হয়েছে আপনারা কিন্তু অনস্ক্রিনে সেই এম এস টি দেখতে পাচ্ছেন এস এম এস এট সেই স্ক্রিনশটটি আপনারা কিন্তু দেখতে পাচ্ছেন এখানে রয়েছে কাস্টমার পেমেন্ট আর এস দু হাজার টাকা ক্রেডিট ফর অ্যাকাউন্ট নম্বর আপনারা অ্যাকাউন্ট নম্বরটি দেখতে পাচ্ছেন চারটি যে ডিজিট সেই ডিজিটে আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এখানে এবং কিন্তু ডেট রয়েছে আঠারো ছয় দু হাজার চব্বিশ অর্থাৎ আজকে এনার ব্যাঙ্ক অ্যাকাউন্টে কিছুক্ষণ কিন্তু পিএম কিষান প্রকল্পে যে সতেরতম কিস্তি দু হাজার টাকা সেই দু হাজার টাকা কিন্তু ক্রেডিট হয়েছে পাঞ্জাব ন্যাশনাল ব্যাঙ্ক এনার কিন্তু দু হাজার টাকাটি ক্রেডিট হয়েছে তো পিএম কিষান প্রকল্পের সমস্ত কৃষকদের উপভোক্তার জন্য এটি কিন্তু খুশি খবর ইতিমধ্যে বহু কৃষকের ব্যাঙ্ক প্রকল্পের হয়েছে তো বর্তমানে যদি আপনাদের এখনো পর্যন্ত পিএম কিষণ প্রকল্পের সতেরতম কিস্তির টাকা ব্যাংক অ্যাকাউন্টে না ঢোকে তাহলে আপনাদেরকে জানিয়ে রাখবো অবশ্যই আপনারা কিন্তু অপেক্ষা করুন আজ হলে কাল আপনাদের কিন্তু ব্যাংক অ্যাকাউন্টে পিএম কিষাণ প্রকল্পে যে সতেরোতম কিস্তির টাকা সেই সতেরোতম কিস্তি টাকা আপনার কিন্তু অ্যাকাউন্টে ঢুকে যাবে